कुछ साला बाद यारा जे आवे याद यारा अखा तो पर नहीं वे आपा वक्त हो जाए ए गल पक्की है बस सब्र जा कर नहीं वे आपा वक्त हो जाए। रिंगटोन डाउनलोड करना हो तो मेरे टेलीग्राम से कर सकते हो। फ्री में MP3 फाइल में टेलीग्राम की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और बायो में है।